सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल टी ऑन एंड्रॉइड। सो यार, आज सोच रहा हूँ कि आज मैं ये फेस कैम की जगह, मतलब फेस से वीडियो रिकॉर्ड करने की जगह ये कैसी वीडियो बना रहा हूँ। तो यार एक्चुअली मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ एक मैकेनिकल कीबोर्ड की, यार जिसकी साउंड आप सुन सकते हो। यार अभी तक आप साउंड सुन भी रहे होंगे यार, बहुत ज़्यादा ही अच्छी इसकी साउंड है, आप सुन सकते हैं। फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है। एंड अगर इसकी सिर्फ साउंड की बात करें तो आप सुन के आपको लगेगा यार ये अराउंड कॉस्ट करेगा 3 से 4 हज़ार। बट यार जो इस प्राइस पे ये मिल रहा है इस समय, भाई वो अल्टीमेट है। मतलब आपको इस समय ये मिल जाएगा 1500 से 1800 के बीच में। और अगर आपको SBI का कार्ड है, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, तो ये आपको 1500 के नीचे भी पड़ सकता है। एंड बात करें साउंड की, तो आप साउंड सुन ही सकते हैं यार, मतलब नेक्स्ट ही लेवल्स की साउंड आ रही है मैकेनिकल कीबोर्ड की। एंड ये एंड्स ई स्पोर्ट का है प्रोडक्ट, तो यार मतलब भाई भरोसा भी फुल है इस पर। तो हम आगे बढ़ते हैं, इसे अनबॉक्स करते हैं। और उससे पहले आप साउंड सुन लीजिए और मैं आपको कुछ और इसके की फीचर्स बताने वाला हूँ। जैसे इसमें फुल एंटी घोस्टिंग कीज़ है, मतलब आप कितने भी की दबाएंगे कोई दिक्कत नहीं होने वाली। एंड मल्टी कलर RGB लाइट्स तो है ही एंड ऑल। तो चलिए सीधा से अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स आते हैं एंड ऑल। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। दिस इज़ द बॉक्स विच आई रिसीव्ड फ्रॉम अमेजोन। तो देख सकते हैं काफ़ी बड़ा सा है यार, टेबल भी नहीं एडजस्ट हो पा रहा है मेरे। तो मैं एक और कैमरा से आपको दिखाता हूँ इसके ऊपर का व्यू एंड ऑल। तो रस्सी तो देख सकते हैं यार, ये है इसका कुछ बिलिंग का एड्रेस में ब्लर कर दे रहा हूँ, बाकी आप प्राइस वगैरह पढ़ सकते हैं। एंड बाकी ज्ञान तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलते सीधे इसको करते हैं अनबॉक्स एंड सी कि अंदर क्या क्या मिलता है। पैकेजिंग ठीक ठाक, बिल के भी टुकड़े हो गए थोड़े से। एंड साइड से भी पैकेजिंग ठीक ठाक है, सॉलिड भी है, बट जो पैकेजिंग की स्टाइल है वो थोड़ी सी अजीब सी है। कितना बॉक्स दिखा रहा हूँ काफ़ी कठिन सा काम। तो यार देख सकते हैं काफ़ी मेहनत के बाद ये खुल चुका है। तो देख सकते हैं बॉक्स कंटेंट आप कुछ इस प्रकार का है। तो टेबल की फिलहाल तो ऐसे तैसी कर चुका है पूरा। तो लेट्स ओपन इट एंड सी। तो यार देख सकते हैं इतने बड़े डब्बे में यार छोटा सा कीबोर्ड आया है। आई डोंट नो व्हाई। ये अगर ये सेफ्टी के लिए लगा था तो भाई तो उस कोने कहाँ है। एंड ये रही इसकी बिल, पेपर बिल। चलो बिल तो सही तरीके से थी, बट यार मुझे पैकेजिंग समझ में नहीं आई। अगर ये सही में पैकेजिंग कर रहे थे तो मतलब इस साइड का कहाँ है भाई, ये तो पूरा फ्री हो गया ना। ये इस पेपर का क्या यूज़, अगर बबल रैप कर देते इस पर, इससे अच्छा तो एक सिंपल इस पर ज़्यादा सही रहता। सो इसको करते हैं हम साइड। बड़े से बॉक्स को देख सकते हैं, इस बॉक्स में कुछ नहीं तो कम से कम 2 कीबोर्ड तो आ ही जाते हैं आराम से। अगर ऐसे भी नाप ले तो यार कम से कम 4 कीबोर्ड आ जाएंगे इसमें। पता नहीं क्या है ये इतना भारी। तो ये फिलहाल सेलर के ऊपर होता है, इसके दोस्त अमेजोन को नहीं दे सकते हैं, न किसी और को। सो लेट्स सिंपली अनबॉक्स दिस। ओके, तो यहाँ पे हमने इसकी सील भी ब्रेक कर दी, ओपन हो सकता था नॉर्मली, बट बिफोर ओपनिंग इट लेट्स सी इसके फीचर्स क्या क्या हैं। तो किसी कुछ की फीचर्स आप यहाँ पाउस करके पढ़ सकते हैं, प्राइसिंग वगैरह इधर दी हुई है। एंड इधर थोड़ा सा एडवर्टाइजमेंट अपना एंड ऑडियो का स्पोर्ट्स, एंड ये उसका मॉडल नंबर। सो लेट्स ओपन इट एंड सी व्हाट वी गेट। सो यार ओपन हो चुका, आप देख सकते हैं यार कि पैकेजिंग भले ख़राब थी, बट जो प्रोडक्ट की पैकेजिंग थी वो काफ़ी अच्छी सी है। एंड ये काहे का कूपन है भाई, स्कैन करके रिडीम कर लेना। वैसे मैं आपकी जब तक वीडियो अपलोड होगी मैं कर चुका हूँ, सो ट्राई मत करना। एंड दिस इज वारंटी कार्ड। हाँ, तो ये वारंटी कार्ड है। एंड पीछे काफ़ी सारा ज्ञान, इसको करते हैं साइड। एंड ये क्या है, ओके ब्रांडिंग है, वेलकम नोट। तो लेटर वेटर आ रखा है दोस्तों, इसको पढ़ना और पढ़ लेना। लेट्स साइड इट एंड सी। एंड लेट्स सी, तो ये रहा अपना कीबोर्ड। और इसके अलावा कुछ आपको बॉक्स में और कुछ नहीं मिलता। देख सकते हैं कीबोर्ड काफ़ी सही पैक था, मतलब कि हिले डुले ना कि डैमेज हो, तो काफ़ी सही तरीके से कीबोर्ड पैक था। इस रब करते हैं यार हम साइड और आते हैं अपने सीधे कीबोर्ड पे। तो यार कीबोर्ड अभी से आप साउंड सुन सकते हैं यार, कितनी प्यारी सी आ रही क्लिकी वाली साउंड।
जो कि मैकेनिकल वाली होती है। एंड लेट्स रिमूव इट। तो ये हो गया इसका क्लासिकल अनबॉक्स। भाई साहब लेंथ देखो यार, लेंथ आप देख सकते हो काफ़ी कनेक्ट हो जाता है। हम देख सकते हैं साउंड कितना प्यारा आ रहा है, मैकेनिकल कीबोर्ड है फुल। तो ये साउंड सबसे प्यारी यार, जब गेम के वक्त से यूज़ करते हैं ना तो भाई अलग ही सा फील आता है। एंड देख सकते हैं काफ़ी मतलब हैंडली फील भी है, मतलब छोटा नहीं है उतना भी, आपको टाइप करने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली कुछ भी है। तो बात अगर देखें इसकी बिल्ड क्वालिटी, बिल्ड तो काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं मैकेनिकल है ऐसा आपको दिख रहा हो तो। एंड पीछे साइड इसमें ज़्यादा कुछ ब्रांडिंग वगैरह दी नहीं है, साइड से भी कुछ नहीं है ज़्यादा खास। नीचे दी हुई ग्रिप और 2 आपको स्टैंड मिला सिंपली। तो लेट्स कनेक्टेड एंड देखते हैं इसके लाइट के साथ कैसा फील आता है। तो बूम यार देख सकते हैं कितनी मतलब ओपनिंग की स्टाइल कितनी प्यारी सी आ रही लाइट की यार, मतलब RGB का फील तो बात की बात है, बट जो लाइट स्टार्ट हुई यार वो काफ़ी मतलब मस्त थी, जैसे कार के इंडिकेटर वगैरह होते हैं ना वो उस टाइप का कुछ फील होता है। तो मैं इसे एक बार लाइट ऑफ करके दिखाता हूँ आपको कैसा दिखता है। तो देख सकते हैं यार पूरी लाइट ऑफ हो चुकी है, तो देख रहे हैं आप भी किस तरीके का दिख रहा है। एंड मैं आपको दिखाता हूँ साइड व्यू भी इसका। तो देख सकते हैं सिनेमैटिक व्यू से काफ़ी सही लग रहा है लाइट, मतलब लो लाइट में एकदम देख सकते हैं। मेरा माउस भी बगल में रखा है जेब्रोनिक्स का, वो भी काफ़ी प्यारा लग रहा है। एंड लैपटॉप का देख सकते हैं डिस्प्ले काफ़ी लाइट डिम है रूम की, बट भाई अलग ही मस्त लग रहा है यार। आप एक बार देखोगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। एंड इसके सारे काफ़ी सारे फंक्शन है, लाइट घटा बढ़ा सकते हैं आप एंड ऑल। तो देख सकते हैं लाइट बढ़ रही है, आपको यहाँ पे बंद भी कर सकते हैं फुल लाइट। तो सिंपली आपको फंक्शन बटन दबाना है और ये लाइट अप डाउन से आप दोनों लाइट को कंट्रोल कर सकते हो, अप एंड डाउन। काफ़ी सारे मोड भी आपको दे रखे हैं लाइट के साथ साथ, आप इसका मोड भी चेंज कर सकते हैं। 11-12 मोड है करीब। तो यहाँ पे आप सिंपली आपको यहाँ फंक्शन बटन प्रेस करना है एंड यहाँ पे INS बटन है, इसको आपको दोनों को दबाना है, F के साथ INS। तो यार ये सबसे प्यारा मोड लगता है, बिकॉज अभी फिलहाल आपको अंधेरा अंधेरा दिख रहा होगा, बट आप जो भी की प्रेस करेंगे वो ब्लिंक हो जाएगी। जैसे मैंने W प्रेस किया, W लाइट जल रही है, आप देख सकते हैं। S पे S ब्लिंक होगा, ASD देख सकते हैं, ASD FG देख सकते हैं ऐसे वगैरह। अगर आप पियानो की तरह ऐसे कीज करेंगे तो देखना जिस पे आपकी उंगली जाएगी सिंपली वो जलेगा। तो ये काफ़ी अच्छा लगता है अगर आप खेल रहे हैं एंड अचानक से आपने कोई बटन शूट किया एंड ऑल, तो काफ़ी सही लगेगा। एंड बात करें अगले फंक्शन की, देख सकते हैं कि ये मोड है जो धीमे धीमे ब्लिंक होता रहेगा। इसकी भी लाइट आप तेज़ धीमी कर सकते हैं एज यूजुअल फंक्शन और एरो अप एंड डाउन से। एंड हम चेंज करके देखते हैं इसका अगला मोड। तो ये अगला मोड है, इसमें आपको सिर्फ कंट्रोल्स चलेंगे, जैसे कि एरो कीज एंड ASDF जो कि एरो की ही काम करते हैं ज़्यादातर गेमों में। एंड स्केप तो एक तरीके से पूरा गेमिंग मोड है। एंड फंक्शन के बाद अगले साइड पर जाते हैं। तो ये रनिंग लाइट्स हैं RGB की, इसकी भी आप लाइट की स्ट्रेंथ तेज़ धीमा कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट मोड पे। तो ये थोड़ा सा यार दिवाली वाला फील आ रहा है, हाइलोजन वाले, अच्छा अजीब से चलिए तब भी ठीक है। चलते हैं अगले मोड पे। सो यार ये क्या, ओ भाई मैं कमेंट्री करना भूल गया, बिकॉज मैं देखने लग गया इसकी लाइट पे यार काफ़ी मतलब क्या देख सकते हैं आप पैटर्न इसका, कुछ अजीब सा है पर मस्त सा है यार, मतलब पूरे दिवाली वाला भी। चलते हैं अगले फंक्शन पे। तो ये भी काफ़ी अच्छा था, इसमें थोड़ा लाइट ऐसे लाइट डिम होके जा रही है, मतलब पिछले वाले मोड में क्या था लाइट ऐसे जल रही थी, बट इसमें क्या लाइट डिम होके जा रही है, मतलब कम होती जा रही है। एंड चलते हैं अगले फंक्शन पे। तो ये भी काफ़ी अच्छा था। ओके तो यहाँ पे आप जिस की पे क्लिक करेंगे उसमें से लाइट ब्लिंक होकर निकलेगी। तो मान लीजिए मैं लेफ्ट से करूँगा तो लेफ्ट से आएगी, राइट पे करूँगा तो राइट लेफ्ट दोनों साइड जाएगी, बिकॉज सेंटर से देख सकते हैं आप दोनों साइड की लाइट जा रही, काफ़ी सही है। एंड चलते इसके नेक्स्ट मोड पे। तो ये नेक्स्ट मोड है, ये रैंडम की ब्लिंक हो रहे हैं, इस पर कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये रैंडम की ब्लिंक हो रहे पूरे। एंड ये देखो भाई क्या मतलब भाई लग रहा है कि अलग ही लेवल पे यार, मतलब इस प्राइस रेंज पे आप देख सकते हैं इससे अच्छा कीबोर्ड नहीं मिलने वाला। बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार कीबोर्ड छोटा है, बट यार जो इसके फीचर्स एंड ऑल है उसमें तो यार कहीं से कोई भी छोटा नहीं है यार ये। ओके ये साइड वाइज एडजस्ट टू एजेस वाले लाइट्स हैं, ब्लिंक हो रहे हैं साइड तक, चेंज करते हैं। ओके ये रनिंग लाइट्स हैं, एक रो वाइज जल रहे हैं ये। चलते हैं नेक्स्ट पे। ओके तो ये आ गए वापस से अपने पहले मोड पे जो कि था ब्लिंक वाला। तो मेरे को पर्सनल फेवरेट यार ये वाला लग रहा है, इसमें जो आपकी प्रेस करेंगे सिर्फ वही लाइट जलेगी, तो यार ये सबसे बेस्ट है। सो भाई लोग इसके मजे के साथ आप देख सकते हैं लाइट आ जा। तो आप देख सकते हैं यार ये कीबोर्ड पूरा ऐसा फील आता है। एंड मेरे वहाँ पे माउस भी रखा हुआ जो कि वो भी रनिंग लाइट है RGB के साथ, जब रनिंग उसके मैंने अनबॉक्सिंग की। तो यार फिलहाल मैंने इसको थोड़ा गौर से पढ़ा, जो ये रिडीम कूपन था तो ये वर्ल्ड ऑफ वॉरशिप का है। तो आपको अगर इसको रिडीम करना है तो आप रिडीम कर सकते हैं, बट भाई पहले कीबोर्ड ले लेना, तब मेरे वाले के लिए कोशिश मत करना वीडियो पॉज करके, क्योंकि तब तक मैं कर चुका हूँ, मैंने पहले ही बोल दिया था। एंड बात करें यार इसकी लाइटिंग, तो भाई मज़ा आ गया, पूरा दिवाली वाला फील। अगर कोई भी लाइट आपकी झालर वगैरह आपके घर में ना चले तो भाई निकाल के एक रो चिपका दो, कोई दिक्कत नहीं।
और यार भाई देख सकते हो काफ़ी सारे मोड है, वो सब मोड तो भाई साइड है, बट इस प्राइस रेंज पे जो ये आप साउंड सुन रहे हो ना यार, ये मतलब फुल सेटिस्फेक्शन वाला साउंड है। सो दैट्स ऑल अबाउट दिस टूडे यार। ये वीडियो अच्छी लगी तो भाई प्लीज़ लाइक कर देना एंड मेक श्योर अपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, नहीं कर रखा तो भाई कर लो, एंड नहीं करना तो मत करो यार, बस वीडियो देखते रहना। सो मैं फैजान विद तमन आपके लिए ऐसे टिप्स एंड ट्यूटोरियल और अनबॉक्सिंग और कुछ लेटेस्ट फैक्ट लेके आता रहूँगा। तब तक के लिए बाय बाय।